क्या आपका पपी एक लम्हे में खेलकूद से भरपूर होता है मगर अगले ही लम्हे सांस फूलने लगता है? लेकिन बाज़ औक़ात ये एक संगीन बीमारी की निशानी हो सकती है, जिसे पैदाइशी हार्ट डिफेक्ट यानी खुला शरियानी रास्ता कहा जाता है। ये वीडियो बाद में देखने के लिए महफूज कर लें, क्योंकि ये मालूमात आपको किसी भी वक्त ज़रूरत पड़ सकती हैं। ये एक पैदाइशी दिल की बीमारी है, जिसमें एक छोटी वेसल जो पैदाइश के बाद बंद हो जानी चाहिए, खुली रह जाती है और दिल और फेफड़ों पर ज़्यादा दबाव डालती है। देखने वाली अलामतों में मुसलसल हार्ट मर्मर, खांसी, तेज सांस लेना, कमज़ोर नशोनुमा या खेल के बाद फौरन थक जाना शामिल है। अक्सर सबसे पहला इशारा हार्ट मर्मर ही होता है, जो मामूली मुआयने के दौरान वेट महसूस करता है, इसीलिए इब्तदाई जांच निहायत अहम है। इस बीमारी की तस्दीक के लिए वेट सीने का एक्सरे या एकोकार्डियोग्राम करवाने की तजवीज़ दे सकता है, ताकि ये देखा जा सके कि दिल कैसे काम कर रहा है और खून कहाँ गैर मामूली तौर पर जा रहा है। खुशाइन बात यह है कि ये बीमारी उमूमन ऑपरेशन या ख़ास तरीक़े इलाज से दुरुस्त की जा सकती है। बरवक्त इलाज के बाद ज़्यादातर डॉग्स आम और सेहतमंद ज़िंदगी गुजार सकते हैं।